Hello friends, myself Dr. Monica Maheshwari, consultant gynecologist and obstetrician at Amandeep Medicity Hospital, Amritsar. Today I will talk about diabetes in pregnancy. Its incidence is 1 to 14% during pregnancy and 90% is GDM. What is GDM? Actually, in pregnancy, we divide the diabetes into two types. One is GDM, that is a gestational diabetes mellitus, and the other is overt diabetes or pre-gestational diabetes. GDM means ki lady ko pehle diabetes nahi thi and it's first time diagnosed during pregnancy and usually second half of pregnancy mein ye diagnose hota hai and after delivery the blood sugar levels become normal. And in the second, that is the overt diabetes or pre-gestational diabetes, that means the lady is a known diabetic, usko pehle se hi diabetes hai and after delivery still the diabetes persist. So now what is the cause of this diabetes, especially of GDM? Actually, pregnancy is a diabetogenic condition. It means ki during pregnancy, because of hormone changes, there is increased resistance and decreased sensitivity of insulin. Insulin is the hormone jo pancreas se release hota hai aur hamari body mein jo blood sugar hai wo uska digestion basically hormone insulin karta hai. So during pregnancy, because of hormone changes, is insulin hormone ka jo function hota hai wo thoda sa डिरेंज हो जाता है. तो इस केस में ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज हो जाते हैं. तो व्हाट इज़ द रिस्क फैक्टर फॉर द डायबिटीज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी? अगर लेडी इज ओबीज, इफ हर एज इज़ मोर देन 35 इयर्स ऑफ एज, देन इफ़ शी हैज़ हैविंग अ फैमिली हिस्ट्री ऑफ डायबिटीज, तो रिस्क ड्यूरिंग प्रेगनेंसी बढ़ जाता है. देन इफ़ शी इज़ हैविंग अ पास्ट हिस्ट्री of stillbirth, IUD, या any congenital malformed baby, या previous repeated abortions हैं उसके, तो ऐसे cases में there's a high risk, high chances कि उसको diabetes हुआ and we have to screen for her. And if in present pregnancy, if she's giving history of hydramnios, मतलब कि अगर उसका लाइकर excessively increase हो रहा है, या she's having history of recurrent infections of urinary infections या vaginal infections, अगर ऐसा हो रहा है, तो ऐसे केसेस में वी हैव टू स्क्रीन फॉर डायबिटीज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. नाउ हाउ डू वी स्क्रीन फॉर डायबिटीज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी? रूटीनली वी डू फास्टिंग ब्लड शुगर एंड द HbA1c. देन वी डू द ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट. दिस ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट इज एक्चुअली डन एट द फर्स्ट विजिट इन ऑल केसेस. देन इट इज़ रिपीटेड एट 24 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी. देन इट इज़ रिपीटेड एट 32 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी इन हाई रिस्क केसेज, जहाँ में हमें और ज़्यादा रिस्क डाउट लगता है कि हो सकता है, तो उसमें हम वी रिपीट अगेन. एंड 24 वीक्स पर यह टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज आई टोल्ड यू कि 90% केसेज आर GDM एंड GDM यूजली प्रेजेंट इन द सेकेंड हाफ ऑफ प्रेगनेंसी आफ्टर 20 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी. वी हैव टू डू दिस टेस्ट एट 24 वीक्स. नाउ हाउ वी डू दिस टेस्ट इन GCT, ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट? We actually give a packet of glucose, 75 gram glucose, उसको dissolver के पीना होता है और उसके after 2 hours blood sugar test किया जाता है. If fasting blood sugar is more than 95 and GCT value is more than 140, then we go to the next step, that is the glucose tolerance test to confirm the diabetes. But if the fasting blood sugar is more than 125 and GCT is more than 200, we need not to do GTT, that lady is diabetic. So, yani ki we have to manage as diabetes accordingly. Now, what are the complications of this diabetes during pregnancy? Diabetes is a high-risk pregnancy condition, because it has a many major complication with the mother and the fetus. Mother ke andar, because of diabetes, there is increased risk of abortions, increased risk of preeclampsia, repeated infections, then hydramnios, preterm labor pains, then PPH. And if she is a case of overt diabetes, yani ki usko pregnancy ke pehle se diabetes hai, to kai ladies mein with time these diabetes start having the effects on the they cause the effects on the eyes, on the kidneys, on the vessels. To usko bolte retinopathy, vasculopathy, nephropathy. तो अगर ऐसी कंडीशन पहले से परसिस्ट कर रही है, तो देर इज़ चांस ऑफ वर्सनिंग ऑफ दिस डायबिटिक नेफ्रोपैथी, रेटिनोपैथी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. देन देर इज चांसेस ऑफ रिकरेंस, 50% चांस ऑफ रिकरेंस ऑफ GDM इन द नेक्स्ट प्रेगनेंसी. एंड दिस इज सीन दैट द लेडीज हु आर हैविंग द GDM
दे आर हैविंग 50% चांस ऑफ हैविंग द ओवर डायबिटीज आफ्टर 20 ईयर्स, मतलब कि उन लेडीज़ को चांसेस हैं कि 20 ईयर्स के बाद उनको डायबिटीज़ हों, तो इसलिए दे नीड टू बी अवेयर ऑफ देयर डाइट, ऑफ देयर एक्सरसाइज, ऑफ देयर हेल्थ. देन वॉट आर द कॉम्प्लिकेशन इन द फीटस? द मेजर कॉम्प्लिकेशन इन द फीटस कैन बी अवॉइडेड इफ द शुगर कंट्रोल इज वेल मैनेज्ड. अगर ब्लड शुगर कंट्रोल टाइट है देन वी कैन अवॉइड मैनी फीटल कॉम्प्लिकेशंस. स्पेशली अगर ब्लड शुगर ड्यूरिंग द पेरिकंसेप्शन इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हाई होता है, जिस टाइम बेसिकली मेन बेबी के ऑर्गन्स बनने होते हैं, तो काफ़ी चांसेस है कि अगर हाई होता है तो काफ़ी चांसेस है कि कंजेनिटल मालफॉर्मेशंस हो सकता है बेबी के अंदर. एंड दिस इज़ द मेन कॉम्प्लिकेशन ऑफ द फीटस, कंजेनिटल मालफॉर्मेशंस. देन देयर इज इंक्रीज रिस्क ऑफ एबॉर्शंस, इंक्रीज रिस्क ऑफ आईओडी, सडन डेथ ऑफ द बेबी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. देन मैक्रोसोमिया. मैक्रोसोमिया मीन्स अ बिग साइज बेबी. एक्चुअली प्रेगनेंसी में वेन द ब्लड शुगर लेवल इन द GDM, वेन द ब्लड शुगर इन द डायबिटीज, वेन द ब्लड शुगर लेवल राइजेज, दिस शुगर क्रॉसेज द प्लेसेंटा एंड कम्स इन द बेबी. एंड एज अ रिस्पॉन्स, बिकॉज ऑफ हाई शुगर, द बेबी के जो पैंक्रियास होते हैं दे रिलीज अ इंसुलिन हार्मोन. And this insulin hormone is anabolic hormone. It causes the fat and glycogen deposition in the baby. जिसकी वजह से excessive fat deposition की वजह से baby का weight overall increase हो जाता है. Normal से baby का weight ज़्यादा होता है, इसको हम बोलते हैं macrosomia. तो इसलिए diabetes वाले mothers में usually जो बच्चे होते हैं big size babies होते हैं. And इसमें एक नॉर्मल डिलीवरी का रिस्क भी होता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बच्चे का सिर तो आ जाता है बट बिकॉज ऑफ द फैट डिपोजिशन अराउंड द शोल्डर्स अटक जाते हैं, उसको हम बोलते हैं शोल्डर डिस्टोशिया. तो जहाँ हमें डाउट होता है कि हाँ बेबी का वेट नॉर्मल से बहुत ज़्यादा है, विच वी कन्फर्म बाय अल्ट्रासाउंड, वी शुड गो फॉर सिजेरियन सेक्शन. देन आफ्टर डिलीवरी देर इज रिस्क इन द बेबी ऑफ रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, हाइपोग्लाइसीमिया, हाइपोकैल्सीमिया, हाइपोमैग्नीशीमिया. तो इसलिए ज़रूरी है कि ऐसे केसेस को वहाँ मैनेज किया जाए जहाँ पे निकोटीन है, पीडियाट्रिशियन है, एंड द बेबी कैन बी मैनेज वेल. नाउ हाउ टू मैनेज सच केसेस? वन इज़ अ प्रीकंसेप्शनल केयर. लाइक आई टोल्ड यू कि ओवर डायबिटीज़, स्पेशली ओवर डायबिटीज़ में जहाँ पे डायबिटीज़ पहले से ही नोन है लेडी को, शी शुड कंसल्ट हर ऑब्स्टेट्रिशियन एंड एंडोक्राइनिस्ट प्रायर, सो दैट टू फॉर द टाइट कंट्रोल ऑफ द ब्लड शुगर. क्योंकि ड्यूरिंग दिस टाइम शुगर कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है. फास्टिंग ब्लड शुगर एंड HbA1c शुड बी इन द नॉर्मल रेंज टू अवॉइड द कॉम्प्लिकेशन इन द मदर एंड फीटस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. एंड देन इज द एंटीनेटल केयर. ड्यूरिंग प्रेगनेंसी यू शुड हैव अ रेगुलर एंटीनेटल चेकअप विद योर ऑब्स्टेट्रिशियन एंड यू शुड कंसल्ट योर एंडोक्राइनोलॉजिस्ट ऑल्सो. डाइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. You should have a regular healthy diet, and for this you can consult your dietitian also. Actually diabetes mein recommended hai ki you should have 3 main meals and in between 3 snacks, so that ki jyada fluctuation na ho blood sugar ke, because this is only more detrimental for the fetus. Then is the exercise. Waise hi pregnancy mein regular exercise is recommended, and especially during diabetes you should have an exercise regime, in which you can, for that you can consult a physiotherapist. And as I told you, there should be a regular sugar control and sugar checkup. Pregnancy mein especially diabetic mothers ko advised hota hai ki they should get the fasting blood sugar test and the postprandial sugar test, and they should maintain a chart so that they can later they can consult with their doctors, and kuch modification chahiye medication mein, then they can be done. Agar लेडीज़ ऑलरेडी टेकिंग इंसुलिन, तो ज़रूरत हो सकती है कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इंसुलिन की डोज बढ़ानी इंक्रीज़ करनी पड़ सकती है. इफ़ शी इज़ टेकिंग एनी ओरल मेडिकेशन प्रायर, मेटफॉर्मिन, देन इवन दैट कैन बी कंटिन्यू ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. सो इट्स इंपॉर्टेंट यू कंसल्ट रेगुलर विद योर ऑब्स्टेट्रिशियन एंड एंडोक्राइनोलॉजिस्ट. एंड कितनी बार ये है कि GDM में विद योर डाइट एंड गुड एक्सरसाइज यू कैन कंट्रोल योर ब्लड शुगर. अगर इन स्पाइट ऑफ दिस इससे भी नहीं होता है, देन वी माइट नीड टू गिव यू इंसुलिन. बट शुगर कंट्रोल शुड बी टाइट बिफोर प्रेगनेंसी, ड्यूरिंग कंसेप्शन एंड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अवॉइड द कॉम्प्लिकेशंस. एंड आई विल से कि यू दीज केसेज शुड बी मैनेज इन सच अ सेंटर वेयर देर इज अ फैसिलिटी
of 24-hour obstetrician, pediatrician, NICU team, endocrinologist, so that any complication if occurs, it can be handled well. Thank you.